Hi student, look, we have discussed our topic, it's quantized geometry. Yesterday we have seen how can we get the distance between two points P and Q. If we have given two points in a space, if a point P located by a coordinate x1, y1 and the coordinate point Q located by a coordinate given by x2, y2, then we see the distance formula. The distance between the points P and Q is given by under root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. Means in word we want to say that distance between any two given point in the space is what? Is square root of difference of the difference of abscissa plus square of difference of ordinate there. Then we can get this using this formula to get the values of distance are there. Then look, in today class we are going to discuss how can we get the use distance to use an any application based question. The use of distance formula is when we have given a three vertices, we have given a three coordinate there. If we forms the vertices of a triangle there, then we can say that by using distance formula the given vertices is forms a equilateral triangle or isosceles triangle or right angle triangle. And if you have a four point, then again by using distance formula we can find out the its vertices represent any parallelogram or a square or forms a rectangle there. Also using distance formula we can one of the application of distance formula is that if we have a given three points are collinear or not collinear there, then we can also use it to find out the center of circle. By using distance formula we can find out the center of a circle if we have the given points are on the circumference of circle there. Then look, we can find out what we discussed today in this class. We are going to take some questions the given points are vertices of a triangle if they represent isosceles or equilateral. Then we discuss how can we represent a given points or forms of the given points of collinear or not collinear, and we also going to discuss how can we find out the center of a circle by given four points. We are going to find that the given coordinate is a parallelogram or a square or a rectangle. Then look, we are going to start with one of the problem that check whether the points 5 minus 2, we have to check it. So a point 5 minus 2, check whether the point 5 minus 2, 6, 4 and 7 minus 2 check whether the points A 3 minus 5 minus 2, 6, 4 and 7 minus 2 are vertices of an isosceles triangle. We have to check this the given point are vertices of an isosceles triangle. Look, then first of all make a rough figure there. Just suppose the point we have a PQR. This is our point P. P is what? Take P 5 minus 2, Q as a 6, 4 and R as a 7 minus 2. Now look, we have to check this point is a vertices of an isosceles triangle. Then what is the property of isosceles triangle? If a triangle is isosceles, then any two sides must be equal there. Then look, how can we the length of the sides? Yes, by application of distance formula. Then we are going to find out the first of distance what? We are going to find out the length of PQ by using distance formula is root of, look, we take it P and then Q then R, then this is our x1, y1, x2, y2, we take any x1, y1, x2, y2, then look, we use, then we have 6 minus 5 whole square plus 4 minus minus plus 2, 4 plus 2 square. Then we get here 6 minus 5, we get 1 square plus we get 6 square. Then here we get 1 square is 1, 6 square is 36. Then we get root of 37.
Now look, by using distance formula, we get the value of PQ is what? Under root 37. We get the PQ, length of PQ is under root 37. And now look, we are going to find out the length QR now. QR, then it's our x1, y1, x2, y2, means x1, y1, x2, y2, 7 minus 6 plus minus 2 and minus 4. Then we get here 7 minus 6, we get 1. Minus 2 minus 4, we get minus 6. Then we get 1 plus 36 is equal to root 37. We get the value of QR is root 37. Look, here we get that the length of PQ and QR is root 37, and we have to be safe that this given triangle is an isosceles triangle. Then we can give the answer here. Yes, the given triangle is isosceles triangle, but we are going to find out its third length also there. We have PQ, we have QR. Now we are going to find out the length of PR. X1, Y1, X2, Y2, 7 minus 5 whole square plus minus 2, minus minus plus 2. Minus 2, minus minus, and then plus 2, it's a 0 then. PR is what? 7 minus 5, 2 square is 4. Then we get the length of PR is 2. Now look, what we see in that PQ is equal to QR, therefore. Now what would be the answer? We have to be check that the given triangle is an isosceles triangle. Then PQ equal to QR, then triangle PQR is an isosceles triangle. Look, we have to verify that given triangle is an isosceles. Yes, then we verify that yes, the given triangle is an isosceles triangle. Okay. Then by using the application of distance formula, we can find out the any we have any three coordinate there. We can find out the given triangles is forms a right angle or equilateral triangle in the same manner. Then look, we are going to take next another question to discuss with you. चलिए सब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं. आते हैं अब कोलिनियरिटी कॉन्सेप्ट पे. प्रूव दैट फॉर द पॉइंट्स, प्रूव दैट फॉर द पॉइंट पी वन वन क्यू माइनस टू सेवन एंड आर थ्री माइनस थ्री. And R3 minus 3. Look, we have to check here the given point of PQR. We have to prove that the given point PQR are collinear. ठीक है, हमें यहाँ पे चेक करना है कि हमारे given points P, Q and QR, ये तीनों points बेटा हमारे collinear हैं. तो हमें क्या दिखाना पड़ेगा? It's a, we have to take PQR. अगर हम ऐसा कुछ दिखा दें, we have to हमने क्या लिया कि अगर हम इसमें से कोई पॉइंट सपोज पी ले लिया पी वन वन क्यू माइनस टू सेवन एंड थ्री माइनस थ्री लुक कर देखो फिलहाल तो भी बात हो. अगर हम ये दिखा देते हैं कि यानी पी क्यू प्लस क्यू आर इक्वल टू पी आर, पर आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा ये वन वन है, ये माइनस टू सेवन है, मीन्स ये हमारी पॉइंट सेकेंड क्वाड्रेंट में होनी चाहिए, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और ये कहाँ पर होनी चाहिए? फोर्थ क्वाड्रेंट में. तो उस लाइन के हिसाब से जाते हैं तो हमें क्या मिलना चाहिए? ये क्यू हमने अगर हमें कोई भी दो लें, जनरली मैंने एक पॉइंट ऐसे लिखा हुआ है
वी आर गोइंग टू फाइंड आउट एनी लेंथेज देयर, पी क्यू लेंथ निकालेंगे, क्यू आर लेंथ निकालेंगे, पी आर निकालेंगे। यहाँ पे मैंने जनरली ऐसे लिख रखा हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग आपके माइंड में ये आएगा पी क्यू और क्यू आर का सम पी आर होना चाहिए तो कोलिनियर होगा। द लेंथ ऑफ पी क्यू प्लस क्यू आर इज इक्वल टू पी आर तो कोलिनियर होगा। बट लुक, अगर पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट पे जाते हैं तो क्यू हमारी माइनस टू सेवन है, क्यू हमारी सेकेंड कोऑर्डिनेट में जाएगी, वन वन है फर्स्ट क्वार्टर पर आएगा और ये फोर्थ क्वार्टर में जाएगा। अगर हम स्पेस में तीनों पॉइंट को देते हैं तो कुछ ऐसे लाई करेंगे, वो सिर्फ फिगर में हम नहीं, कुछ ये पॉइंट हमारे कुछ ऐसे लाई करने चाहिए, माइनस टू सेवन वन वन एंड थ्री माइनस थ्री, ये हमारे बेटा पॉइंट कुछ ऐसे लाई करने चाहिए। ठीक है, तो अभी इस अगर ये ऐसे कुछ फॉर्म कर लें, ये देन हमारा ये Q है, ये हमारा वन वन लिया है, ये P है और ये थ्री माइनस थ्री ले लिया है, ये हमारा R है। अगर ये पॉइंट को लेने लुक, तो हमें क्या दिखाना पड़ेगा, वी हैव टू बी शो दैट पी क्यू लेंथ ऑफ पी क्यू प्लस पी आर इज इक्वल टू क्यू आर। अगर हम ये शो कर दें कि लेंथ ऑफ पी क्यू प्लस पी आर इक्वल टू क्यू आर, मीन्स कोई भी दो लेंथ का सम तीसरे लेंथ के बराबर हो जाता है, तो वी कैन से दैट आवर गिवन थ्री पॉइंट्स आर कोलिनियर। तो चलिए इस फिगर से करते हैं, और जनरली उस लाइन फिगर बनाते हैं तो हमारी पी क्यू आर देन वहाँ पे थोड़ा मुश्किल है, पॉइंट आपके पॉइंट नेगेटिव है और क्यू जनरली उनके बीच में नहीं आती, दैट्स व्हाई मैंने करेक्ट फिगर लेके आपको एक्सप्लेन करना चाहा, ये इस पे समझिएगा। अब लुक, वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द लेंथ पी क्यू और क्यू पी। पी क्यू इज गिवन बाई माइनस टू माइनस वन होल स्क्वायर प्लस सेवन माइनस वन होल स्क्वायर, देन माइनस टू माइनस वन वी गेट माइनस थ्री हियर, सेवन माइनस वन वी गेट सिक्स हियर। नाउ लुक, देन व्हाट वी गेट, माइनस थ्री स्क्वायर इज व्हाट नाइन प्लस सिक्स स्क्वायर इज थर्टी सिक्स, देन द लेंथ ऑफ पी क्यू इज व्हाट थर्टी सिक्स नाइन, देन वी गेट रूट फोर्टी फाइव हियर। रूट फोर्टी फाइव मीन्स वी कैन राइट इट नाइन इंटू फाइव, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री होता है, देन बेटा वी कैन राइट इट थ्री रूट फाइव। ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द लेंथ पी आर। पी आर देन थ्री माइनस वन होल स्क्वायर प्लस माइनस थ्री माइनस वन होल स्क्वायर, देन वी गेट टू होल स्क्वायर प्लस माइनस फोर होल स्क्वायर, देन वी गेट हियर फोर, टू स्क्वायर इज फोर प्लस सिक्सटीन, देन वी गेट रूट ट्वेंटी हियर। रूट ट्वेंटी मीन्स फोर इंटू रूट फाइव, देन इट्स अ टू रूट फाइव। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट थर्ड लेंथ, इट्स अ क्यू आर। क्यू आर थ्री माइनस माइनस प्लस, देन थ्री माइनस माइनस प्लस टू, थ्री प्लस टू होल स्क्वायर प्लस माइनस थ्री माइनस सेवन लुक, देन व्हाट वी गेट हियर थ्री प्लस टू फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, माइनस थ्री माइनस सेवन माइनस टेन होल स्क्वायर हंड्रेड, इट्स अ 125 स्क्वायर रूट ऑफ 125, देन हाउ कैन आई राइट स्क्वायर रूट ऑफ 7 इज 125, इट्स अ 25 इनटू 5, 25 मींस वी कैन राइट डाउन इट्स 5 रूट 5। लुक, व्हाट वी सी दैट, लुक वी हैव अ पीआर 2 रूट 5, वी हैव अ पीक्यू 3 रूट 5, वी आर गोइंग टू एड दिस, देन वी गेट 3 प्लस 2 5 रूट 5 and our QR is 5 root 5, then what we saw that, we have saw that here, PQ plus PR, this PQ plus PR equal to this QR, hence the our given point PQR are collinear points, means हमारे ये तीनों points PQR क्या हो गए बेटा, collinear हो गए, then इस basis पे हम points को collinear दिखा सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारी मेथड थी थ्री पॉइंट्स को कोलिनियर शो करने की। लोग कैलकुलेशन मिस्टेक करोगे तो फिर तो नॉन कोलिनियर हो जाएगा, गलती की है नहीं, तो
तो कोलिनियर कभी नॉन कोलिनियर टर्म कभी, इसलिए प्लीज प्रैक्टिस करो घर पे एंड कैलकुलेशन एरर कम से कम करो बेटा। आप सब कैलकुलेशन में मिस्टेक ज़्यादा करते हो, आपके मार्क्स वहीं कट जाते हैं, और कैलकुलेशन मिस्टेक कम से कम होगी जब आप प्रैक्टिस करेंगे घर पे। देन लुक आउट, वी आर गोइंग टू टेक नेक्स्ट प्रॉब्लम। व्हाट वी हैव देयर, फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस। वी हैव टू फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस। फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस। फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस विच इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम, विच इज इक्विडिस्टेंट, इक्विडिस्टेंस फ्रॉम, फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस विच इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट 2-5, फ्रॉम द पॉइंट 2-5 एंड -29। लुक, वी हैव टू फाइंड द पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस विच इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट 2-5 एंड -29। जस्ट सपोज we take a point on the x axis q there, then x axis पे बेटा कोई भी point की coordinate क्या होती है, एक ये rough figure है, ऐसा मैं जानको कि point, okay, point किसी भी coordinate में lie करते हैं, मैं एक line पे ला रहा हूँ सिर्फ आपको समझाने के लिए, नहीं तो आप अगर अच्छी figure चाहिए तो आप उसको as a coordinate आप जिस भी coordinate में lie करें point coordinate आप वहाँ कर करिएगा, मैं समझाने के लिए जैसे सपोज कि ये हमारा पॉइंट क्यू है जहाँ जो एक्स एक्सिस पे, तो क्या होता है ऑन एक्स एक्सिस आवर ऑर्डिनेट इज जीरो देयर, वी टेक पी, जो सपोज वी हैव पी 2-5 एंड वी हैव आर -29। मैंने फिर एक कही, मैंने बोला बेटा ये रफ फिगर है, ये एग्जैक्ट मैं आपसे एक्सप्लेन करने के लिए रहा हूँ, यू हैव बेटर कि आप उस पॉइंट को कोऑर्डिनेट में सही कोऑर्डिनेट में पुट करके सॉल्व करिएगा, बस आपको मैंने एक्सप्लेन करने के लिए ये पॉइंट ऐसे लाइन में लिया हुआ है। और पी क्यू आर, अभी हमें व्हाट इज गिवन देयर, इट्स गिवन देयर कि जो पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस वो इक्वल डिस्टेंस पे, व्हाट इज गिवन देयर, वी हैव गिवन देयर पी क्यू इज इक्वल टू क्यू आर, ये गिवन है हमारे पास, पर जो डिस्टेंस फार्मूला बेटा वो स्क्वायर रूट फॉर्म है, इन द स्क्वायर रूट, तो अगर पी क्यू क्यू आर के बराबर है देन पी क्यू स्क्वायर इज इक्वल टू क्यू आर स्क्वायर, स्क्वायर करके हमने स्क्वायर रूट कटा दिया। अभी व्हाट इज आवर पी क्यू डिस्टेंस, पी क्यू डिस्टेंस की बात करेंगे देन इज गिवन बाई एक्स माइनस टू होल स्क्वायर प्लस जीरो माइनस माइनस जीरो प्लस फाइव होल स्क्वायर, ये हमारी डिस्टेंस पी क्यू थी, यूज किया फॉर्मूला एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू एक्स टू माइनस एक्स वन वाई टू माइनस वाई वन, ये मिला। सेम क्यू आर पे आते हैं माइनस टू माइनस एक्स होल स्क्वायर 9-0 होल स्क्वायर, इसको सॉल्व करते हैं तो ये तो एक्सपेंड करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करेंगे देन वी गेट एक्स स्क्वायर प्लस 4 माइनस 4x 0 प्लस 0 प्लस 5 5 5 का स्क्वायर 25 होता है, इसको एक्सपेंड करेंगे माइनस तो ये एक्स प्लस 2 का होल स्क्वायर हो जाएगा, देन वी गेट एक्स स्क्वायर प्लस 4 प्लस 4x एंड इट्स अ 9, 9 का स्क्वायर बेटा 81। लुक कैंसिल दिस एक्स स्क्वायर एंड एक्स स्क्वायर, 4 एंड 4 को कैंसिल कर लीजिए, माइनस 4x प्लस 4x को शिफ्ट कर दिए एक साइड में, 4x प्लस 4x वी गेट 8x बेटा, ठीक है। देन 25, लुक अप एनी साइन मिस्टेक देयर, वी गेट 4x एंड 25 माइनस 81 वी गेट नेगेटिव देयर, कोई बात नहीं नेगेटिव पॉइंट भी आ सकती है। देन 25 माइनस 81, 81 माइनस 25 11 5 6 7 2 5 56, देन वी गेट माइनस 56, देन आवर x इज गिवन बाय माइनस 60 बाय 56 बाय 8, देन वी गेट माइनस 7, the value of x is minus 7, then what is our coordinate of the x axis is given by minus 70 on the x axis, our the point is minus 70 which is equidistant from the point 2-5 and minus 2,9, ठीक है बेटा, हमारा जो पॉइंट माइनस 70 है वो एक्स एक्सिस पर जो पॉइंट है वो इक्विडिस्टेंस है किस पॉइंट से, 2-5 एंड -2,9, बात समझ आई बेटा, ठीक है। अगर सेम क्वेश्चन होता हमें वाई एक्सिस पे दिया होता तो हम यहाँ पे एक्स जीरो की जगह पे बेटा क्या लेते, 0,y लेते, तो ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ऐसे किसी भी क्वेश्चन में हम जो एक्स एक्सिस जाना है देन वी टेक पी क्यू इक्वल टू क्यू आर, टेकिंग स्क्वायर ऑफ बोथ साइड, उसके बाद डिस्टेंस फॉर्मूला यूज कर दिया, देन सारी बाकी बेसिस से
एक्सपेंड किया, सॉल्व किया, वी गेट द आवर पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस विच इज इक्वल डिस्टेंस फ्रॉम द गिवन पॉइंट। ठीक, ऐसे किसी क्वेश्चन पे आप ऐसे ही मेथड यूज करेंगे। नाउ वी आर गोइंग टू टेक अ नेक्स्ट क्वेश्चन। If the distance PXY, from the points A36, if the distance of point PXY from the points A36 and B-34 are equal, if the distance of PXY from the point A36, B3-4 are equal, then prove that 3x plus y minus 5 equal to 0. Then prove that 3x plus 5 y minus 5 equal to 0. Look, beta, question mein kya given hai? Ki hamare paas point hai A36, B-34. मत लीजिए, B-34 और हमारा जो पॉइंट P है XY, क्या गिवन है हमारे पास? वी हैव गिवन PA इज इक्वल टू PB, ये बेटा गिवन है। ठीक, अब गिवन है तो फिर भाई लेंथ है, स्क्वायर लेना पड़ेगा। PA स्क्वायर इक्वल टू PB स्क्वायर होगा, इक्वल लेंथ इक्वल तो उनके स्क्वायर ऑफ लेंथ भी इक्वल होंगे। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट लेंथ ऑफ PA। Then what do we have? X-3 whole square plus Y-6 whole square is equal to -3 - X whole square plus 4 - Y square। ठीक है, अब PA square, अब इसको expand करते हैं। Now what we get? X square plus 9 - 6X plus Y square plus 36 -12y। ठीक है, हमने क्या किया, एक्सपेंड कर दिया, x² + 9 - 6x y² + 36 - 12y। अब इसको एक्सपेंड करते हैं, सिमिलरली वी गेट x², ये x + 3 का होल स्क्वायर हो जाएगा, x² + 9 + 6x, हियर वी गेट इट्स अ y - 4 या 4 - y, जो भी आप लो। देन व्हाट वी गेट ऑन एक्सपेंडिंग विद y² + 16 - 8y। ठीक है बेटा, हमने सब पे a + b n - b² एंटी यूज कर दिया। अभी हमारे पास क्या हो गया, इन एक्सपेंड करने के बाद नाउ व्हाट वी हैव दिस। अब क्या करते हैं, जो जो कैंसिल होता है उसे कैंसिल कर लीजिए। x² कैंसिल हो गया, 9 and 9 भी कैंसिल हो गया, -6x + 6x कैंसिल नहीं होगा, y² कैंसिल हो गया, अभी कोई क्वाड्रेंट नहीं कैंसिल होने वाले। ठीक है, लुक अब इनको एक साइड कर लेते हैं, -6 को एक साइड किया, -6 + 6 = 12x, उसको उस साइड किया, देन इट्स अ +12y - 8y मीन्स +4y एंड 36 को शिफ्ट किया -36, देन वी गेट -36 + 16 - 20 = 0। ठीक है, अभी कॉमन फैक्टर क्या है, यहाँ पे सब में 4 कॉमन है, 4 को कॉमन कर लेते हैं, देन वी हैव 3x + y - 5 = 0, 4 कैन नॉट बी इक्वल टू 0, देन 3x + 5y - 5 = 0, जो कि हमें प्रूव करना था। व्हाट वी हैव टू प्रूव दैट, प्रूव दैट 3x + y - 5 = 0। ठीक है, तो क्या देखा, ये भी प्रेजेंटेशन बेस्ट क्वेश्चन देखा। ठीक, देखो ये भी आपके एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है, मीन्स हमने 1620 के आसपास हमने ये दिस रिप्रेजेंट इक्वेशन ऑफ लाइन, ये जो इक्वेशन है आपकी, वो ये इक्वेशन ऑफ लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है। मीन्स रैनी देकार्ते सर ने लाइंस कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के यूज से लाइंस को एक्सप्रेस करना, वेरिएबल्स के टर्म्स में लाइंस को एक्सप्रेस करने की कॉन्सेप्ट भी, मीन्स इट्स अ बूम इन द मैथमेटिक्स, मैथ के हिस्ट्री में बूम था ये, कि हमने लाइंस को वेरिएबल्स के टर्म्स में रिप्रेजेंट करना सीखा वहाँ पे, यूजिंग आवर प्लेन ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री देयर।
ठीक है बेटा, चैनल लुक का। अब अगला क्वेश्चन लेते हैं। वी हैव द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फाइंड द वैल्यू ऑफ के वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के जो हमारे पास नेक्स्ट प्रॉब्लम है वहां पर हम क्या करना है, हमें वैल्यू ऑफ के निकालना है। वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के इफ द पॉइंट पी 0-2 इज इक्विडिस्टेंस इज पी 0-2 इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट 3k एंड K5 फाइंड द वैल्यू ऑफ K इफ द पॉइंट P0-2 इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम द पॉइंट P3K एंड K5। अभी हमें वैल्यू ऑफ K निकालना है। यहाँ पे गिवन है कि जो हमारी पॉइंट P है इट्स 0-2 वो आपकी इक्विडिस्टेंस पॉइंट किस से, A ले लिया 3K और B ले लिया K5, 3K एंड K5। ठीक है बेटा, देन व्हाट वी हैव गिवन देयर, PA इज इक्वल टू PB, देन अगेन देन PA² = PB² हाउ वी हैव PA² = PB² अब डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं यहाँ पे, देन वी हैव 0-3² +2-k² इज इक्वल टू व्हाट, K-0² +5-2² ओके। नाउ लुक व्हाट वी हैव, 3² इज व्हाट 9, देन वी गेट 2-k, देन वी गेट 4 +k² -4k इट्स अ k² + 5-2 3² इज व्हाट 9। ठीक है, 0-3 -3 -3² = 9, देन 2-k 2² = 4 -k² + k² -2ab we get -4k, k-0 we get k² 5-2 we get 3 3² = 9। नाउ दिस k² एंड k² इज कैंसिल, 9 + 4 = 13, 13-4k = 9, 9 भी कैंसिल कर सकते थे, कैंसिल कर देते हैं। देन नाउ व्हाट वी हैव, 4-4k = 0, देन 4k = 4, देन k = 1, देन k = 1, फॉर द वैल्यू ऑफ k = 1 व्हाट वी हैव सीन दैट, फॉर वैल्यू ऑफ द k = 1 द पॉइंट P02 इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट 3k एंड k5, मीन द इफ द पॉइंट इज व्हाट अवर 3-1 and 1-5, द पॉइंट 3-1 and 1-5 इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द पॉइंट 0-2, मतलब आप रख के आप दिखा सकते हो, आप वेरीफाई भी कर सकते हो, अगर हमारी पॉइंट क्या हो गया 3-1 हो गया और ये हमारा बेटा क्या हो गया 1 and 5 हो गया, आप वेरीफाई कर सकते हो इनकी डिस्टेंस, चेक कर लो, 3-0² 3-0² मीन्स 3² + 1-2 -1² मस्ट बी इक्वल टू 5-2 मीन्स 3² and 1-2 -1² Look, we get 9+1, here we get 9+1, 10 = 10। तो हमने यहाँ पे इसको वेरीफाई भी कर लिया, ठीक। फॉर k = 1 व्हाट वी सीन दैट, फॉर k = 1 द पॉइंट P02 इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम पॉइंट 3k एंड k5। ओके, देन लुक इन टुडे क्लास वी हैव डिस्कस द एप्लीकेशन बेस्ड प्रॉब्लम विच इज बेस्ड ऑन आवर डिस्टेंस फॉर्मूला। In today class, we have seen that we can apply our distance formula to find out the, to check that given three points are collinear to each other or not. We can also verify the given conditions, how can we get the equation of line
to check its how can we get the point of a point which is equidistant from a two given point then please aap aise questions to ghar baith ke revise karega jitne bhi questions maine aaj discuss kiya uske practice karega then thanks to all for today class.